मेरी एक अपनी दुनिया थी किसी हमवार बिस्तर पर मैं नीलो नीलोंदे मूँ पड़ा हूँ मुझे दरकार हैं कुछ नीन्द की टिकियां मुझे एक खाब में वापस पलटना है अजब भी खाब था वो मुझे जिसके लिए सोना न पड़ता था मैं सारा सारा दिन उस खाब की दीवार से लिप्टा पड़ा रहता मुझे हर वक्त घेरे में लिए रखती थी मेरी माउथ की खुश्बू वहां एक बागे ताजा था जहां मैं मुझे अंधेरे सेर को जाते हुए डरता नहीं था परिजादों की सोहबत में मुझे उस खाब से बाहर निकलने का ख्याल आता नहीं था अगर्चे वाहमों की जर्द बेलों ने मुझे ढांपा हुआ था मगर फिर भी बहुत कुछ देखने को था मगर देखा ना जाता था फटी रहती थी आँखें और आँखों में मेरे चारों तरफ मैं था वो कैसी खाब की हैर सरा थी जहां छोटी बड़ी हर एक जसामत में मेरे चारों तरफ मैं था बहुत दिन तक मैं अपने सुक्र में अपनी तरफ और अपने ही अतराफ घंचक्कर बना फिटता रहा मैं जैसे आप ही अपने ताकुब में खुद अपनी सम्त बढ़ता रहा था मैं खुद को छू रहा था खुद खुद से मिल रहा था मैं अजब मस्ती का आलम था कदम सीधे न पढ़ते थे जमी लटू की सुरत थी मेरे सर पर अजब चक्कर था मेरे चार जानिब मैं उस चक्कर की उल्टी सम्त घूमा फुछ कदम चलता रहा और तेज तर चलने की कोशिश में मैं अपने ज़ज्ब में सरशार उस चकर से टकराया तो चकराया हुआ उस खाब से बाहर निकलाया मैं घबराया हुआ उपर ही उपर गिर रहा था मुझे आवाज दी मैंने मैं खुद को थामने की कोशिश नाकाम में आगे बढ़ा और मों के बला कर गिरा इस आसमा के निले और हमबार बिस्तर पर सो अब इस आसमा के निले और हमबार बिस्तर पर मैं निलो नीलोंदे मुँ पड़ा हूँ निले आसमा का फर्ष काला हो रहा है मेरे सर पर खड़ी है शाम फटा जाता है सर जमी सर दर्द की टिकिया नहीं है जिसे हलकूम में रखकर निगलने के लिए दो गोंट काफी हो समंदर चाहिए मुझे को समंदर ओक में भरते नहीं है कोई बरतन नहीं ऐसा मैं जिस बरतन में अपनी प्यास भर लो बस एक दिल है मगर दिल भी भरा बैठा है खाली आसमा से मुझे दर्कार है कुछ नेंद की टिकियां मैं अपने खाब में वापस प्लटना चाहता है मेरी एक अपनी दुनिया है वही दुनिया जो दुनिया मुझसे खाली हो गए